प्यारे बच्चों, आज हम जानेंगे कुछ व्हीकल्स के नाम। यह देखो बच्चों, यह है कार। कार को हिंदी में कार कहते हैं। कार एक 4 पहियों वाला आरामदायक और लोकप्रिय वाहन है, जिसका उपयोग लोगों और सामान को एक स्थान से दूसरे स्थान तक ले जाने के लिए किया जाता है। यह देखो बच्चों, यह है बस। बस को हिंदी में बस कहते हैं। बस एक बड़ा सार्वजनिक वाहन है, जिसका उपयोग एक साथ कई यात्रियों को एक स्थान से दूसरे स्थान तक ले जाने के लिए किया जाता है। प्यारे बच्चों, यह देखो बाईसाइकिल। बाईसाइकिल को हिंदी में साइकिल कहते हैं। साइकिल 2 पहियों वाला एक सरल, पर्यावरण अनुकूल और उपयोगी वाहन है। इसे पैडल की सहायता से चलाया जाता है। यह देखो बच्चों, यह है मोटरसाइकिल। मोटरसाइकिल को हिंदी में मोटरसाइकिल कहते हैं। यह 2 पहियों वाला एक तेज और लोकप्रिय वाहन है, जिसका उपयोग यात्रा और परिवहन के लिए किया जाता है। यह पेट्रोल या बिजली से चलती है। यह देखो बच्चों, यह है स्कूटर। स्कूटर को हिंदी में स्कूटर कहते हैं। यह 2 पहियों वाला एक लोकप्रिय और सुविधाजनक वाहन है, जिसका उपयोग दैनिक यात्रा के लिए किया जाता है। यह भी पेट्रोल या बिजली से चल सकता है। यह देखो बच्चों, यह है ट्रक। ट्रक को हिंदी में ट्रक कहते हैं। ट्रक एक बड़ा और शक्तिशाली वाहन है, जिसका उपयोग भारी सामान और माल को एक स्थान से दूसरे स्थान तक पहुंचाने के लिए किया जाता है। यह मुख्य रूप से डीजल से चलता है। प्यारे बच्चों, यह देखो ट्रेन। ट्रेन को हिंदी में रेलगाड़ी कहते हैं। यह एक लंबा और तेज परिवहन साधन है, जो रेल पटरियों पर चलती है। इसका उपयोग यात्रियों और यह देखो बच्चों, यह है एयरप्लेन। एयरप्लेन को हिंदी में हवाई जहाज कहते हैं। यह एक तेज और आधुनिक परिवहन साधन है, जो आकाश में उड़कर यात्रियों और सामान को एक स्थान से दूसरे स्थान तक पहुंचाता है। यह देखो बच्चों, यह है हेलीकॉप्टर। हेलीकॉप्टर को हिंदी में हेलीकॉप्टर कहते हैं। यह एक विशेष प्रकार का वायुयान है, जो अपने घूमने वाले पंखों की सहायता से उड़ता है। यह सीधे ऊपर उड़ान भर सकता है। प्यारे बच्चों, यह देखो बोट। बोट को हिंदी में नाव कहते हैं। यह जल परिवहन का एक महत्वपूर्ण साधन है, जिसका उपयोग नदियों, झीलों और समुद्रों में यात्रा तथा सामान ढोने के लिए किया जाता है। यह देखो बच्चों, यह है शिप। शिप को हिंदी में जहाज कहते हैं। यह एक बड़ा जलयान है, जिसका उपयोग समुद्रों और महासागरों में यात्राओं तथा भारी सामान के परिवहन के लिए किया जाता है। यह आकार में नाव से बड़ा होता है। यह देखो बच्चों, यह है टैक्सी। टैक्सी को हिंदी में टैक्सी कहते हैं। यह एक किराए पर चलने वाला वाहन है, जिसका उपयोग लोगों को एक स्थान से दूसरे स्थान तक पहुंचाने के लिए किया जाता है। यह आमतौर पर कार के रूप में होती है। यह देखो बच्चों, यह है ऑटो रिक्शा। ऑटो रिक्शा को हिंदी में रिक्शा कहते हैं। यह 3 पहियों वाला एक लोकप्रिय सार्वजनिक परिवहन वाहन है, जिसका उपयोग छोटी और मध्यम दूरी की यात्रा के लिए किया जाता है। यह देखो बच्चों, यह है वैन। वैन को हिंदी में गाड़ी कहते हैं। यह एक 4 पहियों वाला वाहन है, जिसका उपयोग यात्रियों और सामान को एक स्थान से दूसरे स्थान तक ले जाने के लिए किया जाता है। प्यारे बच्चों, यह देखो ट्रैक्टर। ट्रैक्टर को हिंदी में ट्रैक्टर कहते हैं। यह एक शक्तिशाली कृषि वाहन है, जिसका उपयोग खेतों में विभिन्न कृषि कार्यों के लिए किया जाता है। यह भारी उपकरण को खींचने, जुताई करने के लिए सहायता करता है। प्यारे बच्चों, यह देखो एम्बुलेंस। एम्बुलेंस को हिंदी में एम्बुलेंस कहते हैं। यह एक विशेष प्रकार का वाहन है, जिसका उपयोग बीमार या घायल लोगों को तुरंत अस्पताल पहुंचाने के लिए किया जाता है। यह देखो बच्चों, यह है फायर इंजन। फायर इंजन को हिंदी में फायर इंजन कहते हैं।
या दमकल कहते हैं। फायर इंजन एक विशेष आपातकालीन वाहन है जिसका उपयोग आग बुझाने और बचाव कार्य के लिए किया जाता है। यह देखो बच्चों, पुलिस कार। पुलिस कार को हिंदी में पुलिस कार कहते हैं। यह एक विशेष वाहन है जिसका उपयोग पुलिस अधिकारियों द्वारा कानून व्यवस्था बनाए रखने, गश्त करने और आपातकालीन स्थितियों में सहायता पहुंचाने के लिए किया जाता है। प्यारे बच्चों, यह देखो मेट्रो ट्रेन। मेट्रो ट्रेन को हिंदी में मेट्रो ट्रेन कहते हैं। यह एक आधुनिक और तेज सार्वजनिक परिवहन साधन है जो बड़े शहरों में यात्रियों को एक स्थान से दूसरे स्थान तक पहुंचाने के लिए चलाई जाती है। प्यारे बच्चों, यह देखो स्कूल बस। स्कूल बस को हिंदी में स्कूल बस कहते हैं। यह एक विशेष वाहन है जिसका उपयोग विद्यार्थियों को उनके घर से स्कूल और स्कूल से घर तक सुरक्षित पहुंचाने के लिए किया जाता है। यह देखो बच्चों, यह है जीप। जीप को हिंदी में जीप कहते हैं। जीप एक मजबूत और बहुउपयोगी 4 पहियों वाला वाहन है जिसका उपयोग कठिन और उबड़-खाबड़ रास्तों पर यात्रा करने के लिए किया जाता है। यह देखो बच्चों, यह है क्रेन। क्रेन को हिंदी में क्रेन कहते हैं। यह एक भारी मशीन और वाहन है जिसका उपयोग भारी वस्तुओं को उठाने, स्थानांतरित करने और ऊंचाई पर पहुंचाने के लिए किया जाता है। प्यारे बच्चों, यह देखो बुलडोजर। बुलडोजर को हिंदी में बुलडोजर कहते हैं। यह एक शक्तिशाली निर्माण मशीन है जिसका उपयोग मिट्टी, रेत, पत्थर और अन्य भारी सामग्री को हटाने या समतल करने के लिए किया जाता है। यह देखो बच्चों, यह है रॉकेट। रॉकेट को हिंदी में रॉकेट कहते हैं। रॉकेट एक शक्तिशाली अंतरिक्ष यान है जिसका उपयोग उपग्रहों, वैज्ञानिक उपकरणों और अंतरिक्ष यात्रियों को अंतरिक्ष में भेजने के लिए किया जाता है। यह देखो बच्चों, यह है बुलेट ट्रेन। बुलेट ट्रेन को हिंदी में बुलेट ट्रेन कहते हैं। यह एक अत्यंत तेज गति वाली आधुनिक ट्रेन है जिसे लंबी दूरी की यात्रा को कम समय में पूरा करने के लिए बनाया गया है। तो प्यारे बच्चों, आज हमने सीखे कुछ व्हीकल्स के नाम। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय।